दोस्तों इस टेबल पे रखे जितने सारे पैसे को आप गिरा दोगे वो सब आपके हो जाएंगे। तो सबसे पहले लड़की पानी की बोतल से पैसे को गिराती है, लेकिन ये बहुत कम गिरा पाती है। फिर ये लड़का ट्राई करता है और नीले कलर की पाइप से दोस्तों बहुत ही ज्यादा पैसे गिरा देता है। लेकिन लास्ट टाइम में दोस्तों एक लड़की है पिलो से पैसे को गिराने जाती है। क्या ये सब पैसे को गिरा के जीत जाएगी? ये सब देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ कमेंट सेक्शन में अपना प्यारा सा नेम जरूर बताना। दोस्तों ये लड़की तो इस छोटे से पिलो से सारे पैसे गिरा देती है और जीत जाती है।